कुछ लाइनें लिखी थी इन सभा पर। कोई किताबें, कोई मोबाइल, कोई विचार, कोई कागज़, कोई महफ़िल में रंगत लाए। कोई किताबें, कोई मोबाइल, कोई विचार, कोई कागज़, तो कोई महफ़िल में रंगत लाए। मैं तो ठहरा फ़कीर, किस्मत, दिल और जज़्बात, जो भी लाया टूटा-फूटा लाया, जो भी लाया टूटा-फूटा। हम लोग अक्सर सफ़र करते हैं, जैसे पोएटिक स्टोरी में छोटी-सी सभा है या ट्रेन में या मेट्रो में, हम खूबसूरत चेहरों से जान-पहचान होती है, उनसे रूबरू होते हैं। तो उसी पर एक छोटी-सी कविता लिखी थी, इसको एक छोटी-सी लव स्टोरी भी बोल सकते हैं, कि उसका महफ़िल में आना भर ही दिल में उतर जाने के लिए काफ़ी था। उसका महफ़िल में आना भर ही दिल में उतर जाने के लिए काफ़ी था। उसकी एक झलक भर ही उससे इश्क में पड़ जाने के लिए काफ़ी था। उसकी एक झलक भर ही उससे इश्क में पड़ने के लिए काफ़ी था। काफ़ी था उसका मुस्कुराना भर ही, काफ़ी था उसका पलकें उठाना भर ही, मेरा दिल तोड़ने के लिए उसका महफ़िल छोड़कर चला जाना ही काफ़ी था। अभी मेरे दोस्त ने रकीब की बात की, तो हम सबकी लाइफ़ में सबसे बड़ा रकीब बेस्ट फ्रेंड ही होता है और जब बेस्ट फ्रेंड को पता चलता है कि वो भी एक रकीब है, तो रकीब का किरदार और एक दोस्त का किरदार निभाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो इस पर ही एक कविता लिखी थी कि मेरी मजबूरी तुम पढ़ ना पाई, मैं दूर जाता रहा क्योंकि पास तो रहता, मगर कभी साथ नहीं हो पाता। तुम्हारा तपाक से मेरे बगल में आके बैठना मेरी सांसें थामने के लिए काफ़ी था। मेरी सांसों को रोकने के लिए काफ़ी था। मुस्कुरा तो देता मगर सीने में बंद सैलाब कभी बाहर ना आने देता। दिल तो सँभाल लिया मैंने, पर नज़रें कैसे सँभालता? कैसे तुमसे नज़रें मिलाता? दिल की बात आँखों में ना दिखे, यह कला अभी हमने सीखी नहीं। इसलिए जब-जब तुम सामने आती, मैं अक्सर नज़रें फेर लेता। इसलिए जब-जब तुम सामने आती, मैं अक्सर नज़रें फेर लेता। तुम्हारी कमियाँ निकालना तसल्लियाँ थी मेरे दिल को। तुम्हारी कमियाँ निकालना तसल्लियाँ थी मेरे दिल को। मिलने से डरता था, छिपता था तुमसे। तुम्हारी तकलीफ़ और दर्द महसूस मैंने भी किए हैं और तुम्हें तो पता है, तुम्हारे साथ तो मैं बेहिसाब मुस्कुराता था। बड़ा मुश्किल होता है, वक़्त बिताना उसके साथ जो पहले से ही किसी और के होकर बैठे हैं। अब गिले-शिकवे करें भी तो किससे करें? पूरी ज़िंदगी ही असमंजस में रही। दुआओं में तो आज भी याद हो तुम, मगर किसी और के साथ हो तुम, मगर किसी और के साथ। अगली कविता मैंने समन्वय पे लिखी है। जैसे हम लोग बहुत खुश होते हैं, तो हम रोने लग जाते हैं और बहुत दुखी होते हैं, तो पागलों की तरह हँसने लग जाते हैं। तो ये ज़िंदगी में तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। तो इस पर लिखा था, बहुत कठिन होता है, बहुत कठिन होता है टूटे हुए दिल को फिर से कहीं जोड़ना। दिल दिल के अंदर के सैलाब को फूलों की खुशबुओं में बदलना। हार जाता हूँ अक्सर मैं अपनी व्याकुलता से और दुविधाओं का तो कहना ही क्या। हार जाता हूँ अक्सर मैं अपनी व्याकुलता से और दुविधाओं का तो कहना ही क्या। इसके ऊपर रेत सी फिसलती ये ज़िंदगी, इससे ज़्यादा सोने पे सुहागा क्या ही हो सकता है। ज़िंदगी के इस व्यंग पर जब होठों पर आ जाती है हँसी, तब समन्वय बनता है ज़िंदगी। अगली कविता मैंने लिखी थी कि ज़िंदगी में हम बहुत सी चीज़ें सोचते हैं कि बहुत मुश्किल है और ये डिसाइड करना मुश्किल हो जाता है कि क्या मुश्किल है और क्या आसान। तो इस पर कुछ लाइनें लिखी थी। कई बार उसे छोड़ देना मुश्किल होता है, कई बार उसे छोड़ देना मुश्किल होता है और उससे प्रेम करते रहना उससे भी मुश्किल। कभी सपनों का टूटना मुश्किल होता है और उन्हें पूरा कर पाना उससे भी मुश्किल। मुश्किल होता है ना इश्क न मिलने पर बिखर जाना और सच्चा प्यार पाकर सँवर जाना उससे भी मुश्किल। कई बार आँसुओं को रोकना मुश्किल होता है और आँसुओं को बहाना उससे भी मुश्किल। मुश्किल होता है रिश्तों में दम तोड़ देना बीच में, मुश्किल होता है रिश्ते में दम तोड़ देना बीच में और ज़िंदगी भर साथ निभाते जाना उससे भी मुश्किल। इश्क का इज़हार करना मुश्किल होता है,
इश्क का इज़हार करना मुश्किल होता है और पिता को गले लगाना उससे भी मुश्किल। कभी मरना मुश्किल होता है, कभी मरना मुश्किल होता है और ज़िंदा रहना उससे भी मुश्किल, उससे भी मुश्किल। धन्यवाद।